तो ये है टाटा का योद्धा 1700 पिकअप ट्रक। अब लार्ज पिकअप सेगमेंट में ये आ जाता है 2200 सीसी का वेरिकोर CRDI टर्बोचार्ज इंटरकूल्ड इंजन इसमें आप लोगों को देखने को मिल जाता है। वहीं 100 HP की पावर, 250 न्यूटन टॉर्क, 4 सिलेंडर का इंजन रह जाता है। 5 स्पीड का मैनुअल गियरबॉक्स इसमें मिल जाता है। 34% की ग्रेडेबिलिटी भी सपोर्ट करवा देता है। उसी के साथ में ये लोड बॉडी के साथ आ रखा है, तो आप लोगों को 8.7 फुट की लंबाई की लोड बॉडी मिल जाती है। वहीं 5.7 फुट की चौड़ाई की लोड बॉडी इसमें देखने को मिल जाती है। 215, 75, 816 वाले टायर्स मिल जाते हैं। सेमी इलेक्ट्रिकल लीफ स्प्रिंग वाला सस्पेंशन फ्रंट में और डबल एक्टिंग सेमी इलेक्ट्रिकल लीफ स्प्रिंग वाला सस्पेंशन रियर में देखने को मिल जाता है। वहीं रियर में आप लोगों को टाटा योद्धा 1700 की ब्रांडिंग के साथ में हैलोजन के टेल लैंप्स और 4 पार्किंग सेंसर्स का कॉन्फ़िगरेशन मिल जाने वाला है। और अगर साइड से बात करें तो आप लोगों को इसमें 52 लीटर का फ्यूल टैंक देखने को मिल जाएगा। डीजल इंजन होते हुए भी इसमें डेफ की रिक्वायरमेंट नहीं पड़ती। मीटर कुछ ऐसा देखने को मिल जाएगा, स्टीयरिंग व्हील कुछ ऐसा देखने को मिल जाएगा और इंटीरियर आप लोगों को बकेट फिनिश वाला मिल जाने वाला है ही। इस गाड़ी का डिटेल रिव्यू मेरे चैनल पे देखने को मिल जाएगा।